फोर्जिंग प्रोसेस एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है जिसमें मेटल को कंप्रेसिव फोर्स देकर शेप दिया जाता है। टेम्परेचर के आधार पर फोर्जिंग प्रोसेस को 2 टाइप्स में क्लासिफाई किया गया है। पहला है हॉट फोर्जिंग, जिसमें मेटल को उसके रिक्रिस्टलाइजेशन टेम्परेचर से ज्यादा और मेल्टिंग पॉइंट से कम टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है। फिर उस पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करके उसे शेप दिया जाता है। इसके बाद यह कंपोनेंट्स या प्रोडक्ट को वाटर या ऑयल में इमर्स किया जाता है, जिसे क्वेंचिंग प्रोसेस कहा जाता है, जो कि हीट ट्रीटमेंट का ही पार्ट है। इस प्रोसेस से कंपोनेंट की मैकेनिकल प्रॉपर्टीज इंप्रूव की जाती है। और अगर आपको ऐसे ही स्पेस, साइंस और इंजीनियरिंग में दिलचस्पी है तो हेलियो क्षेत्र से जुड़े रहिए।